20 साल पहले बालाकृष्ण वाली के बाप को भी आइडिया नहीं था कि जब वो बड़ा होगा तो गूंज उठेगी शहर की हर दुकान, मकान और खोली। ये तो पूरा विराट कोहली। लवली। शक्ल तो विराट जैसी थी, बस टैलेंट की तलवार में थोड़ी धार कम रह गई। पर जब मोहल्ले की टीम हारने की हैट्रिक बनाने वाली थी तो कुछ एक्साइटिंग हो गया। हो गई ना। मंच 4x4 में